मैं नहीं पढ़ता हूँ गाइस, सफा सफा कहता हूँ। मैं स्कूल नहीं पढ़ता हूँ, मुझे शौक भी नहीं है, पढ़ता भी नहीं हूँ। अपनी मर्जी अपनी आज़ादी खुद चाहता हूँ, आज़ाद हूँ आज़ाद। अस्सलाम वालेकुम गाइस, सफा सफा कहता हूँ। गिलगित बल्तिस्तान का चीफ मिनिस्टर आज के बाद मैं हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुशबू हूँ जिंदगी का सफ़र छोड़ जाऊंगा, खुशबू हूँ जिंदगी का सफ़र छोड़ जाऊंगा। मैं डूब भी गया तो भंवर छोड़ जाऊंगा। सफ़ा सफ़ा कहता हूँ, मैं स्कूल नहीं जाता, मेरा शौक भी नहीं है, अपनी मर्जी अपनी आज़ादी चाहता हूँ। इस खूबसूरत डायलॉग से सबके दिलों को जीतने वाले ज़िंदगी के मुकाबले में, उस मुश्किल बीमारी के मुकाबले में अपनी बाजी जान की बाजी हार गए। उस अजीम सपूत के नाम, उस खूबसूरत मासूम फरिश्ते के नाम आज की वीडियो मैं बनाना चाहता हूँ। वो शख्सियत जिस डायलॉग, एक छोटे से डायलॉग के ज़रिए से शोहरत की बुलंदियों को छूने वाले गिलगित बल्तिस्तान के अजीम सपूत और वी लॉगर जनाब मोहम्मद इसहाक, तो इसहाक वी लॉगर के नाम से भी मशहूर थे, अब हमारे दरमियान नहीं रहे। आपने मुख्तसर वक्त में लोगों के दिल जीते, परेशान हाल लोगों के दिलों के अंदर खुशी की लहर दौड़ा दी और उदास चेहरों के अंदर मुस्कुराहटें बिखेर दी। तो प्यारे दोस्तों, बज़ाहिर इस गैर मामूली जहानत रखने वाले खूबसूरत बच्चे ने मज़ाह में ऐसे गहरे मतालिब बयान किए हैं कि मैं बहैसियत एक तालिब इल्म के एजुकेशन से मरबूत होने की वजह से आपका वो डायलॉग बज़ाहिर हंसाने के लिए था, लेकिन इसके पीछे उसकी दिल की जो बात थी, उसकी जो बुलंद सोच थी, वो रिफ्लेक्ट हो रही थी। मिसाल के तौर पर उन्होंने दो पैगामात उसमें दिए हैं कि मैं स्कूल नहीं जाता, मैं आज़ादी चाहता हूँ, मैं अपनी मर्जी चाहता हूँ। यकीनन वो समझ चुका था कि आजकल की जो तालीम हम दे रहे हैं वो लोगों की मर्जी छीनने वाली, लोगों की आज़ादी छीनने वाली, लोगों को खुशियाँ छीनने वाली, लोगों की शख्सियतों को उठाकर सिर्फ ग्रेड्स और नंबर दिलाने वाली, कोऑपरेशन और हमदर्दी की बजाय कंपटीशन और जेलसी को प्रमोट करने वाली वो रट्टे तोते की तालीम से वो बेजार थे। वो ऐसी तालीम चाहते थे जो इंसान को इंसानों की गुलामी से, जंजीरों से आज़ाद कर दे। इस फरिश्ता सिफत इंसान ने बीमारी के बावजूद शायद उस बीमारी से ही सीखा था। बीमारियां भी अजीम लोगों को आती है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीमारी देखे, इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की बीमारी देखे। इन बीमारियों में सहीफ़े सज्जादिया बुलंदियों को छूने वाली एक किताब है जो कुरान की तर्जुमानी करती है। तो इस बच्चे ने उन अजीम हस्तियों से सीखा था। इसने अपनी बीमारी को एक मजबूरी नहीं बनाया, बल्कि उस बीमारी के अंदर से गहरे मतालिब निकाला और लोगों को मज़ाह में खूबसूरत अंदाज से गहरे मतालिब, गहर मीनिंगफुल जो पैगामात हम तक पहुंचाए, जो हम 52 साल की उम्र में भी ये दरक नहीं कर सके। इसके साथ एक और डायलॉग इसका है कि आपस में लड़ाई मत करो, आपस में मुकाबला मत करो, बल्कि एक दूसरे के हमदर्दी, मोहब्बत और खुशी के साथ रहो। अगरची ये अजीम सपूत आज हमारे दरमियान नहीं रहे, अपने रब के मेहमान बन गए। साफ साफ जिंदगी गुजार कर एहसार और कुर्बानी का दर्स देते हुए, खुद पर दूसरों की खुशियों और जिंदगियों को तरजीह देते हुए, हम सब के मुरझाए हुए चेहरों पर मुस्कुराहटों और खुशियों को बिखेरते हुए, हमारी मादी और फानी खुशियों को हमारे हवाले करके खुद न खत्म होने वाली अबदी जिंदगी को सुरखरू कर गए और हमें ये बता गए कि ये दुनिया फानी है, यहाँ के नेमतें, यहाँ की अयाशियाँ भी वक्ती हैं। लिहाजा दुनियावी जिंदगी को अपना आखिरी हदफ न समझो, बल्कि इसको जरिया बनाओ। दुनिया मज़रतुल आखिरा,
दुनिया आखिरत की खेती है, इसको खेती बनाकर इसहाक बेटे की तरह दूसरों की खिदमत करते हुए, दूसरों के लिए अच्छाइयां बांटते हुए, खुशियां बांटते हुए अपनी अबदी दुनिया को खुश कर दो, कामयाब बनाओ। बस जिंदगी गम और खुशी, यानी इसहाक बेटे की जिंदगी से मैंने ये सीखा है कि जिंदगी गम और खुशी, कामयाबी नाकामी, आसानी और मुश्किलात, दुख सुख पर मबनी एक इम्तिजाज का नाम है। यहाँ ना आपको अबदी खुशी नसीब होगी, ना हमेशा गम रहेगा। कुरान ने भी कहा इन्नमा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नमा अल उसरि युसरा फइन्नमा अल उसरि युसरा। यहाँ मुश्किल के बाद आसानी है और आसानी के बाद मुश्किल है, और अजल और मौत से बढ़कर और कोई चीज सच्ची नहीं है। जब इस मौत ने इस नन्हे मुन्ने फरिश्ते को, लोगों के दिलों को खुशी और जिंदगी देने वाले उस मासूम बच्चे को नहीं बख्शा है, तो हमें कहां बख्शेगी। हमारे सबसे करीब जो है वो अजल और मौत है। मौला अली रसम फरमाते हैं बेहतरीन दवा अजल है। इंसान का सांस उसकी मौत की तरफ एक कदम होता है। जो शख्स अजल का मुंतजिर रहता है वो अपनी हर मोहलत और फुर्सत को तरजीह देता है, वो फजीलत और जन्नत का हकदार ठहराता है। मेरे प्यारे दोस्तों, बस मैं आखिर में एक शेर के साथ इस अजीम सपूत को, इस अजीम बेटे को, इस क्रिएटिव इंसान को, इस खूबसूरत इंसान को जो हम सब के दिल का चैन था, जो हम सब की खुशियों का महवर था, मेरी बड़ी ख्वाहिश थी कि मैं कभी गिलगित जाऊं तो इस बच्चे को गले लगाऊं, इससे मिलूं, इससे ह्यूमर के नए अंदाज सीखूं। लेकिन मेरी बदकिस्मती, मुझे उस तरफ जाना नसीब नहीं हुआ और उनका सफर पहले हुआ। बस मेरी दुआ है, शेर से पहले दुआ है कि हम सबको इस बच्चे की तरह जिंदगी गुजारते हुए जन्नत में इसी के साथ अल्लाह ताला हमें भी महशूर करे। और ये जहन में रखें कि खुशियां हमेशा साथ नहीं देंगी। असल खुशी जन्नत में है, असल खुशी अबदी जिंदगी में है। लिहाजा हम यहाँ पर अपनी खुशी भी दूसरों के लिए निछावर करें। किसी शायर ने कहा खुशियां हमारे साथ कहाँ मुस्तकिल रही, खुशियां हमारे साथ कहाँ मुस्तकिल रही, बाहर कभी हंसे तो बिगड़ जा करे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।